Hi everyone, welcome to Rest to IIT. So my dear friends, today I'm here to discuss five super most sample pattern problems for your forthcoming JE advanced exams from applications of derivatives. So that is its tangent normal say five most important questions you can expect for your JE advanced, or you can expect most expected questions from JE from tangent and normals for your JE advanced exams. So my dear friends, so this is applications of derivatives ka first video hai. So my dear friends, this is my Rancor Mathematics. Rancor Mathematics contain more than 250 video lectures and questions, more than 1500 questions discussed. So mujhe jo lagta hai, after practicing this questions you feel comfortable in the subjects, your speed, accuracy, intelligent quotient as well as confidence, everything will be improved, clear, if you seriously study about this part. So my dear friends, if you want to crack JE advanced exams with a great confidence, you have to practice these types of problem properly. So my dear friends, already Rancor Mathematics mein maine itna video upload kar chuka hua. So my dear friends, ye jo video hai dekho, clear, already itna upload kar chuka hu. So this is JE advanced students ke liye hai. Rancor Mathematics class 12 mein maine itna upload kar chuka hu, jaise real functions 14, inverse trigonometric 10, limits mein 10, continuity to differentiability mein 12, theek hai. 14 ka matlab hai 14 lectures hai, so 70 questions that we discuss kiya. Har ek video lectures mein 5 questions hai, out of 5 questions few of them from past JE advanced exams and few are very good innovative scientific constructive conceptual questions. If you want to crack JE advanced exams with a great confidence, you have to practice these types of problem properly. A class 11 a 12 ka maine itna video upload kar chuka hu, and so this is class 11. So my dear friends, 90% is already done, theek hai. Abhi jo बचा हुआ है, सो दैट इज एप्लीकेशन ऑफ डेरिवेटिव्स, परमुटेशन, कॉम्बिनेशंस एंड प्रॉबिलिटी, रेस्ट एवरीथिंग इज डन. सो इफ यू वांट टू क्रैक जे एडवांस एग्जाम्स विद अ ग्रेट कॉन्फिडेंस, यू हैव टू प्रैक्टिस दिस टाइप्स ऑफ प्रॉब्लम प्रॉपरली. दैट्स ऑल माय डियर फ्रेंड्स. नाउ वी विल डिस्कस अबाउट माय डियर फ्रेंड्स, आज का so in this video we will discuss these five questions. So my dear friends, ये five questions बहुत ही conceptual questions है. इस type का questions आने का possibilities तो बहुत ज़्यादा है. So my dear friends, जो previous year JE advanced exams from tangent and normal हो तो मैंने upload कर चुका हूँ. So JE main questions के लिए ऑलरेडी, सो मुझे कोई difficult questions पास JE advanced exam में दिखाई नहीं दिया, ठीक है. लेकिन ये सारे क्वेश्चंस को एक बार देख लो, ये सारे क्वेश्चंस बहुत अच्छा है. इस टाइप का क्वेश्चंस आने का पॉसिबिलिटीज बहुत ज़्यादा है. आ सर्किल विथ सेंटर एट दिस, ठीक है, 15-3 इज टेंजेंट टू दिस एट ए पॉइंट इन द फर्स्ट क्वाड्रेंट, द रेडियस ऑफ ए सर्किल इज दिस, ठीक है, क्लियर. सो माय डियर फ्रेंड्स, सपोज ऐसा है, क्लियर. सो सपोज सो दिस इज वर्ड लाइक दिस, ए कोऑर्डिनेट एक्सिस है, ठीक है. अभी रेडियस हमें पता नहीं है. सो माय डियर फ्रेंड्स, एक्स इज 5, सो दिस इज एक्स इज 15 एंड वाई इज -3. सपोज ऐसा सर्किल है, ठीक है, क्लियर. सो सपोज यहीं पे, सो दिस इज जो सेंटर है, सपोज यहीं पे सेंटर है एंड हियर ये जो टेंजेंट है, सपोज लाइक दिस, ऐसा एक कर्व ड्रॉ कर लिया. सो इस पॉइंट में, ठीक है, क्लियर. सो दिस इज अ टेंजेंट है इस पॉइंट में. सो आपको क्या पता है, देखो यहीं पे सेंटर गिवन है, क्या क्या मतलब है, नॉर्मल का बारे में सोचना है. सो माय डियर फ्रेंड्स, नॉर्मल ऑलवेज पासिंग थ्रू द सेंटर ऑफ ए सर्किल है. सपोज दिस इज अ नॉर्मल है, ठीक है, क्लियर. सो दिस इज नॉर्मल, ये जो पॉइंट है, सो माई डियर फ्रेंड्स यू कंसीडर, सो दैट इज अल्फा बीटा है, ठीक है. अभी जो सर्किल है, सर्किल का जो इक्वेशंस देखो, ये 15-3 है, यहीं से यू कैन राइट एक्स माइनस 15 का होल स्क्वायर एंड वाई प्लस 3 का होल स्क्वायर इक्वल टू आर स्क्वायर, ठीक है. हमें क्या फाइंड करना है, हमें पी पॉइंट का कोऑर्डिनेट फाइंड करना है. जब पी पॉइंट का कोऑर्डिनेट मिल जाएगा, सो ऑब्वियसली वी कैन फाइंड आउट द रेडियस, ठीक है, ये है मेन थिंग. अभी क्या करना है, देखो ये जो कर्व है, सो दैट इज वाई इज इक्वल टू एक्स स्क्वायर बाई 3 है.
तो स्लोप ऑफ टेंजेंट क्या होगा, देखो, सो दिस इज सो दैट इज डी वाई डी एक्स, सो दैट इज व्हाट, 2x बाई 3 है, ठीक है। एंड हियर स्लोप ऑफ नॉर्मल क्या हो ना, स्लोप ऑफ नॉर्मल माइनस 3 बाई 2x है, ठीक है। अभी इस पॉइंट में क्या होगा, सो दिस इज स्लोप ऑफ नॉर्मल, इस पॉइंट में क्या होगा, देखो अल्फा बीटा, सो माइनस 3 बाई 2 अल्फा है। अभी इसका स्लोप ऑफ सर्किल का स्लोप ऑफ टेंजेंट क्या होगा, स्लोप ऑफ टेंजेंट क्या होगा, देखो, सो एक्स माइनस 15 प्लस ट्वाइस ऑफ वाई प्लस 3 इंटू डी वाई डी एक्स इक्वल टू 0 है, ठीक है, 2 तो एलिमिनेट हो गया। सो दिस इज डी वाई डी एक्स, सो दैट इज व्हाट, सो माइनस ऑफ एक्स माइनस 15 बाई वाई प्लस 3 है। एंड स्लोप ऑफ नॉर्मल क्या होगा, सो दिस इज स्लोप ऑफ नॉर्मल एट दिस पॉइंट अल्फा बीटा बाय पी पॉइंट, सो माय डियर फ्रेंड्स ए क्या हो जाएगा, बीटा प्लस 3 बाई अल्फा माइनस 15 है, ठीक है। और यहीं पे क्या है, देखो स्लोप ऑफ नॉर्मल, सो दैट इज व्हाट, माइनस 3 बाई 2 अल्फा, दोनों को इक्वेट कर दो, सो बीटा प्लस 3 बाई अल्फा माइनस 15 है, ठीक है। अभी इसको मल्टीप्लाई करो, सो माय डियर फ्रेंड्स ये स्लोप ऑफ द नॉर्मल था, माइनस माइनस तो प्लस हो गया, सो दिस इज माइनस 3 अल्फा माइनस 45, माइनस माइनस प्लस हो गया। एंड इधर क्या होगा, ट्वाइस अल्फा बीटा प्लस 6 अल्फा, ठीक है, क्लियर। सो माय डियर फ्रेंड्स यहीं पे ये जो पॉइंट है, ये पॉइंट इस कर्व का ऊपर है, सो दैट मीन्स क्या, कोऑर्डिनेट ऑफ दिस, सो दिस इज बीटा इज इक्वल टू क्या होगा ना, सो दिस इज अल्फा स्क्वायर बाई 3 है, यहीं पे बीटा स्क्वायर का जगह पे वैल्यू पुट कर दो, ठीक है, अल्फा स्क्वायर बाई 3, 2 अल्फा इंटू अल्फा स्क्वायर बाई 3 प्लस 6 अल्फा। अभी क्या करें ना, सबको 3 से मल्टीप्लाई कर दो, सो ये जो 3 है, सो दिस इज 9 अल्फा एंड सो दिस इज 135, और ये क्या हुआ, ट्वाइस अल्फा क्यूब, और ये क्या होगा, सो दैट इज 18 अल्फा, ठीक है, इसे समझने का कोशिश करो। सो माय डियर फ्रेंड्स, सो दिस इज इक्वल टू इज व्हाट, 18 अल्फा, सो दिस इज ट्वाइस अल्फा क्यूब प्लस 27 अल्फा एंड माइनस 135 इक्वल टू 0 है, ठीक है। सो माय डियर फ्रेंड्स यहीं पे देखो अल्फा का वैल्यू, सो ये जो पार्ट है इसको इधर कर दिया, 135 को भी इधर कर दिया, सो अल्फा का वैल्यू क्या होगा, देखो यहीं पे दिस इज सपोज 81, ये 54 है, सो दिस इज 5, सो माय डियर फ्रेंड्स, सो दिस प्लस दैट अल्फा इक्वल टू 3 है। अल्फा जब 3 है, सो बीटा इज इक्वल टू क्या है, अल्फा स्क्वायर बाई 3 है, सो दैट इज व्हाट, 9 बाई 3 है, ठीक है, अल्फा तो 3 है ना, सो दिस इज 9 बाई 3, सो दैट इज 3। सो माई डियर फ्रेंड्स पी पॉइंट का कोऑर्डिनेट क्या था, अल्फा, सो दैट इज व्हाट, 3 है, ठीक है। तो रेडियस क्या होगा, सो दैट इज व्हाट, रेडियस क्या होगा, देखो 15 माइनस 3 का स्क्वायर, 15 माइनस 3 का स्क्वायर, ठीक है, एंड सो दिस इज माइनस 3 माइनस 3 का स्क्वायर, सो माय डियर फ्रेंड्स 144 प्लस 81, सो दैट इज 5, एंड सो माय डियर फ्रेंड्स, सो रेडियस इज व्हाट, तो इसका जो रेडियस है, सो माय डियर फ्रेंड्स, सो दैट इज व्हाट, 15, सो 15 माइनस 3, देखो दिस इज 15 माइनस 3 एंड हियर इज माइनस 3, माइनस 3 माइनस, सो दैट इज 36 होगा, सॉरी, सो दिस इज 10, 11, 4, 8, सो दिस, सो माय डियर फ्रेंड्स 180 का मतलब क्या है, देखो, सो दिस इज 180 का मतलब है 9 इंटू, सो माई डियर फ्रेंड्स, सो दैट इज व्हाट, 6√5, सो माई डियर फ्रेंड्स दिस ऑप्शन इज द राइट वन। ये बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, ये आपको समझना है, ट्राई टू अंडरस्टैंड इट, ठीक है, क्लियर। इसी टाइप का क्वेश्चन आने का पॉसिबिलिटीज है, आपको थोड़ा बहुत समझना है, ठीक है। नाउ माई डियर फ्रेंड्स, नाउ वील डिस्कस अबाउट दिस क्वेश्चन। सो माई डियर फ्रेंड्स ये क्वेश्चन 2 है, इसे समझने का कोशिश करो। इफ इक्वेशन ऑफ टेंजेंट ड्रॉन टू द कर्व दिस एट x इक्वल टू माइनस 1/3 इज दिस, देन p प्लस क्यू। सो माई डियर फ्रेंड्स ये थोड़ा डिफिकल्ट है, इसे समझने का कोशिश करो। इसका जो ग्राफ है, सो लाइक दिस, इसका ग्राफ ऐसा है, इसका जो ग्राफ है, सो लाइक दिस, इसका ग्राफ ऐसा है, ठीक है।
ये क्या है माइनस वन, ये भी वन है। सो माई डियर फ्रेंड्स माइनस वन बाई थ्री तो यहीं पे है, ठीक है। सो दैट मीन्स यहीं पे y का वैल्यू क्या होगा ना, y के लिए क्या लिखोगे, माइनस log 2, एंड सो दिस इज माइनस x है। अभी जब x का वैल्यू, व्हेन x का वैल्यू माइनस वन बाई थ्री, तो y का वैल्यू क्या होगा, माइनस वन बाई थ्री टू द बेस दिस, सो दिस इज log 3 टू द बेस 2 है। सो माय डियर फ्रेंड्स पॉइंट क्या होगा, जो पॉइंट है पॉइंट का कोऑर्डिनेट क्या है, माइनस वन बाई थ्री, एंड सो log 3 टू द बेस दिस। अभी स्लोप फाइंड करना है, देखो इसका डेरिवेटिव फाइंड करो, सो दिस इज डी वाई डी एक्स, सो ये तो माइनस एक है, log ऑफ दिस, सो दैट इज वट वन बाई log ऑफ टू इंटू, सो दिस इज माइनस वन बाई एक्स। अभी माइनस एक्स का डेरिवेटिव, सो दैट इज माइनस वन। अभी अल्टीमेटली क्या है, देखो वन बाई एक्स log 2 है, ठीक है। अभी स्लोप इस पॉइंट में क्या होगा, इस पॉइंट में, सो दैट मीन स्लोप ऑफ टेंजेंट x का जगह पे, सो दैट इज व्हाट 3 log 2 है, ठीक है। अभी टेंजेंट का इक्वेशंस क्या होगा, तो y माइनस, सो दिस इज log 3 टू द बेस 2, 3 बाई log 2, एंड सो दिस इज x प्लस 1 बाई 3 है, ठीक है। सो माय डियर फ्रेंड्स, सो दिस इज क्रॉस मल्टीप्लाई करो, सो दिस इज y ln 2 है, और ये क्या हो जाएगा, ये तो log 3 हो जाएगा, क्रॉस मल्टीप्लाई करोगे तो, सो दिस इज व्हाट, सो दिस इज 3x, ठीक है, दिस इज 3x, दिस इज प्लस 1 है, ठीक है। सो माय डियर फ्रेंड्स ये सबको इधर लेके जाओ, सो 3x, सो दिस इज व्हाट माइनस ln 2, सो दिस इज इन टू वाई, और ये क्या हो जाएगा, ये तो प्लस हो जाएगा, सो log 3e, 1 को log e कर लो, सो दैट इज इक्वल टू 0 है, एंड इसको पॉजिटिव रखो, सो 3x प्लस, ठीक है, सो दिस इज व्हाट ln ऑफ हाफ, सो दिस इज y ln ऑफ हाफ, सो प्लस log ऑफ 3e इक्वल टू 0 है। नाउ माय डियर फ्रेंड्स इसको कंपेयर करो, सो देखो इसका साथ कंपेयर करो, कंपेयर करोगे देखो p का वैल्यू क्या हो रहा है, p इज 3 है, एंड q का वैल्यू क्या हो रहा है, सो q इज हाफ है, ठीक है। सो माय डियर फ्रेंड्स p प्लस q का वैल्यू क्या होगा, 3 प्लस हाफ, सो दैट इज व्हाट, सो दिस इज 7 बाई 2 है। ये आपको समझना है, ट्राई टू अंडरस्टैंड इट। सो माय डियर फ्रेंड्स दिस ऑप्शन इज द राइट वन, ठीक है। ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है, आपको इस टाइप का क्वेश्चन का ऊपर आपका ध्यान होना चाहिए, ठीक है। नाउ माय डियर फ्रेंड्स अनदर क्वेश्चन देखो, क्वेश्चन थर्ड, द एंगल बिटवीन द टेंजेंट लाइन्स टू द गिवन ग्राफ ऑफ द फंक्शन दिस एट द पॉइंट व्हेयर द ग्राफ इज दिस, क्या होगा। सो माय डियर फ्रेंड्स ये जो इफेक्स है, इफेक्स इक्वल टू क्या हो रहा है देखो, सो दिस इज टी स्क्वायर माइनस 5t, एंड सो दिस इज 2x है। सो माय डियर फ्रेंड्स एक्स स्क्वायर माइनस 5x, और ये माइनस 4 माइनस 10 है, सो दैट इज एक्स स्क्वायर माइनस 5x प्लस 6 है, सो दिस इज व्हाट एक्स माइनस 2x माइनस 3 है। अभी द एंगल बिटवीन द टेंजेंट लाइन ए फंक्शंस हो गया एट द पॉइंट्स व्हेयर द ग्राफ कट्स द एक्स एक्सिस। सो माय डियर फ्रेंड्स कट्स द एक्स एक्सिस का क्या मतलब है, ए इसका ग्राफ है, सो लाइक दिस, ठीक है। तो यहीं पे एक टेंजेंट है, यहीं पे एक टेंजेंट है, क्लियर। सो माय डियर फ्रेंड्स ऐसा एक टेंजेंट है, ठीक है, एंड सो दिस इज व्हाट ऐसा एक टेंजेंट है। अभी तुम्हें एंगल बिटवीन द टेंजेंट लाइन ए एंगल फाइंड करना है। सपोज ये P पॉइंट है जिसका कोऑर्डिनेट 2, 0 है, सपोज ये Q पॉइंट है जिसका कोऑर्डिनेट 3, 0 है, A है, ठीक है। सपोज A जो एंगल है, सो दिस इज इज थीटा। अभी सो दैट मीन्स क्या, ए एफ डैश एक्स क्या होगा, देखो एफ डैश एक्स, एफ डैश एक्स, सो दैट इज 2x माइनस 5। सपोज M1 एट दिस P पॉइंट, x का वैल्यू देखो 2 रखो, तो ये क्या हो जाएगा 4 माइनस 5, ठीक है, सो दैट इज माइनस 1। M2 क्या होगा, x का वैल्यू 3 रखो, सो दैट मीन्स क्या 6 माइनस 5 दैट इज 1 है, सो दैट मीन्स क्या M1 इंटू M2 इक्वल टू माइनस 1, सो दैट मीन्स क्या थीटा इज पाई बाई 2 है, प्रोडक्ट ऑफ द स्लोप इज माइनस 1 का मतलब क्या है, थीटा का वैल्यू क्या होगा, सो दैट इज पाई बाई 2 है। ये आपको समझना है माय डियर फ्रेंड्स, ठीक है, एक ग्राफ है, ठीक है।
इसे समझने का कोशिश करो। इसी टाइप का क्वेश्चन पूछे जाने का पॉसिबिलिटीज है। इसी टाइप का क्वेश्चन आप प्रैक्टिस कर लोगे सो दैट मीन्स क्या आप सब्जेक्ट में कंफर्टेबल फील करोगे। ठीक है, नाउ माय डियर फ्रेंड्स, इफ द लाइन पासिंग थ्रू द पॉइंट्स दिस एंड दिस इज टेंजेंट टू द कर्व दिस देन द वैल्यू ऑफ सी स्क्वायर। अभी पासिंग थ्रू द पॉइंट जो लाइन है, सो माई डियर फ्रेंड्स जो पॉइंट गिवन है क्या है, देखो -110 है एंड 06 है। तो लाइन का इक्वेशन क्या होगा, ना सपोज वाई -10 6 -10 बाई 0 प्लस 1 इंटू एक्स प्लस 1 है। सो माई डियर फ्रेंड्स सो दिस इज -4x -4 है, सो दैट इज 4x प्लस वाई इक्वल टू इज व्हाट, सो दिस इज 6 है। ठीक है, तो यहीं से तो स्लोप ऑब्वियसली -4 मिल जाएगा। ठीक है, अभी ये जो कर्व गिवन है सो दिस इज वाई इज इक्वल टू सी स्क्वायर बाई दिस, ठीक है, इज अ टेंजेंट टू द कर्व दिस देन द वैल्यू ऑफ सी स्क्वायर। सो माई डियर फ्रेंड्स इसका डी वाई डी एक्स फाइंड करो, सो माइनस सी स्क्वायर बाई एक्स माइनस 1 का होल स्क्वायर, सो दैट इज व्हाट माइनस सी स्क्वायर बाई एक्स माइनस 1 बाई एक्स माइनस 1, ये तो वाई है। सो माई डियर फ्रेंड्स y बाई एक्स माइनस 1 है। ठीक है, एंड इसका स्लोप क्या था, ये तो -4 है। ठीक है, सो दैट इज 4 इज इक्वल टू y बाई एक्स माइनस 1, सो माई डियर फ्रेंड 4x माइनस 4 इक्वल टू y है, सो दैट इज व्हाट 4x माइनस y इक्वल टू 4, एंड हियर इज व्हाट 4x प्लस y इक्वल टू 6 है। ठीक है, सो माई डियर फ्रेंड्स 8x, ठीक है, सो दिस इज व्हाट ना 8x इक्वल टू 10 है, x का वैल्यू क्या है 5/4 है। ठीक है, अभी x का वैल्यू 5/4 इसमें पुट कर दो, ठीक है, इसमें पुट कर दो, तो y का वैल्यू क्या होगा 5, सो दैट इज y इज 1 है। ठीक है, सो माय डियर फ्रेंड्स हमें क्या करना है, x इज 5/4, सो वो ये पॉइंट कहाँ पे है, इस कर्व का ऊपर है, तो सी स्क्वायर इक्वल टू क्या है y इंटू एक्स माइनस 1, y तो 1 है, एंड सो दिस इज 5/4 माइनस 1, सो दिस इज व्हाट 1/4 है। सो माय डियर फ्रेंड्स सो वन ऑप्शन इज द 1/4 है, ये आपको समझना है, ट्राई टू अंडरस्टैंड इट। ठीक है, इफ़ यू अंडरस्टैंड द बेसिक्स ऑफ द सब्जेक्ट देन यू फील कम्फर्टेबल इन द सब्जेक्ट। ये क्या बोल रहा है, देखो इफ द कर्व्स दिस एंड दिस आर ऑर्थोगोनल, ऑर्थोगोनल का मतलब क्या, प्रोडक्ट ऑफ देयर स्लोप्स इज -1 कर लो देन द वैल्यू ऑफ ए। सो माई डियर फ्रेंड्स यहीं पे क्या है, देखो y इज इक्वल टू 1 माइनस ए एक्स स्क्वायर, तो इसका y डैश क्या होगा -2 से x, और जो दूसरा क्वेश्चन है देखो y इक्वल टू एक्स स्क्वायर है, सो इसका y डैश क्या होगा, सो दिस इज 2x, सो -2x इंटू 2x इक्वल टू -1 है, सो दैट मीन्स क्या 4ax स्क्वायर इक्वल टू 1 है। ठीक है, तो a का वैल्यू क्या है 1/4x स्क्वायर है। अभी क्या, ठीक है, क्लियर, अभी तुम क्या करोगे, ए एक्स स्क्वायर का वैल्यू को फाइंड करना है, देखो ये दोनों को इक्वेट कर दो, 1-ax स्क्वायर इक्वल टू दिस, इसको इधर ट्रांसपोज कर लो, सो एक्स स्क्वायर इंटू 1+a इक्वल टू 1, तो एक्स स्क्वायर का वैल्यू क्या है ए प्लस 1 है, तो यहीं पे लिख दो। सो माई डियर फ्रेंड्स सो दिस इज ए प्लस 1/4 इक्वल टू ए, 4a इक्वल टू दिस, सो a का वैल्यू क्या होगा, सो दिस इज वन, सो माई डियर फ्रेंड्स a का वैल्यू क्या है, सो दिस इज 1/3 है, ये आपको समझना है। देखो ये मैंने 5 क्वेश्चंस डिस्कस किया, ऑल क्वेश्चंस आर फैंटास्टिक। ठीक है, इफ यू प्रैक्टिस दिस टाइप्स ऑफ प्रॉब्लम प्रॉपरली देन यू फील कम्फर्टेबल इन द सब्जेक्ट, सो दैट टाइम नोबडी कैन स्टॉप यू, नोबडी कैन चैलेंज यू। ठीक है, यू कैन चैलेंज ईच एंड एवरीबॉडी, सो माई डियर फ्रेंड्स यू कैन चैलेंज ईच एंड एवरी क्वेश्चन, आफ्टर प्रैक्टिसिंग 1500-1600 क्वेश्चन डेफिनेटली यू फील कम्फर्टेबल इन द सब्जेक्ट। सो माई डियर फ्रेंड्स इफ यू लाइक दिस वीडियो प्लीज शेयर दिस वीडियो टू ऑल ऑफ योर फेसबुक व्हाट्सएप इंस्टाग्राम टेलीग्राम एंड ट्विटर फ्रेंड्स एज वेल एज ऑल सोशल मीडियाज अराउंड द वर्ल्ड। डोंट फॉरगेट टू सब्सक्राइब माई चैनल रेस्ट टू IIT। थैंक यू वेरी मच वॉचिंग माई वीडियो, दैट्स ऑल माई डियर फ्रेंड्स।